मिस्टर नागेंद्र जी, आप कहां पर हैं? आपसे किसी को बहुत ही जरूरी बात करना है। कृपया आप जल्द से जल्द अपना फोन उठाइए और उनसे बात कर लीजिए। किसी को बहुत ही अर्जेंट बात करना है आपसे। नागेंद्र जी प्लीज पिकअप द कॉल। मैं बार बार रिक्वेस्ट कर रहा हूं आपसे। आपका फोन की घंटी बार बार बज रहा है। मिस्टर नागेंद्र जी प्लीज पिकअप द कॉल, पिकअप द कॉल।